एक पुराने गांव में एक हवेली थी, जहां एक दुखी आत्मा रहती थी। कहते हैं वह आत्मा एक माँ की थी जिसने बरसों पहले अपनी बेटी को खो दिया था। हर रात हवेली से रोने की आवाजें आती थीं। मेरी गुड़िया, मेरी बच्ची। एक दिन गांव की एक नेक दिल बच्ची रानी वहां खेलने चली गई। जब उसने आत्मा की सिसकियां सुनी तो डरने के बजाय बोली, मत रो माँ, मैं आपकी गुड़िया बन जाऊंगी। आत्मा के चेहरे पर पहली बार मुस्कान आई। उस दिन के बाद रानी रोज हवेली जाती थी। इस कहानी का पार्ट 2 देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दे और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कर दे।